ये स्टैंडर्ड आई है अभी 6 जिसमें हैंडल से आवाज़ आ रही थी। इसमें कौन बिल्कुल लूज़ हो गई है। कभी भी आपकी अगर हैंडल से आवाज़ आती है तो उसको ना टाइम पे चेक करवा लिया करो। भाई ने तो सेकेंड हैंड बाइक ली है, ये 3 हफ्ते पहले ही ली है जस्ट, और आने के बाद मेरे को दिखाया तो इसका कोन बिल्कुल लूज़ हो गया है, जिसके कारण प्रॉब्लम आ रही है। तो कोई भी अगर कुछ भी चीज़ में आवाज़ आ रही है, आप उस टाइम से पहले उसको चेक करवा लिया करो ताकि उसमें बड़ी प्रॉब्लम कुछ ना हो। तो करते हैं बिल्कुल ओके रिपोर्ट।